तो फ्रेंड्स आज हम आपको बताएंगे कि ओरिएंट के डीसी इन्वर्टर एयर कंडीशनर के डिस्प्ले पे जब P4 का एरर आता है तो उसकी क्या वजह होती है। तो देखें इस वक्त मेरे पास एक यूनिट मौजूद है, तो इस पर भी P4 एरर आ रहा है, लेकिन P4 एरर आने की मुख्तलिफ सिम्टम्स होते हैं और मुख्तलिफ तरीक़ेकार होते हैं। इसलिए मैं वन बाय वन आपके साथ डिस्कस करूंगा और आपको बताऊंगा कि इस वक्त यूनिट में जो आ रहा है वो भी और क्या पॉसिबल फॉल्ट्स और हो सकते हैं। तो देखिए इस वक्त ये यूनिट जो है वो उसको मैंने इलेक्ट्रिक दी हुई है, तो इसको हम रिमोट से ऑन कर लेते हैं। तो देखें मैंने जब ऑन किया तो देखें इस वक्त यूनिट पे 17 टेम्परेचर आ रहा है और ये इस वक्त कूल मोड पे सेट है। और देखें इसका जो ब्लोअर है, इंडोर ब्लोअर मोटर, वो चल गई है और इस वक्त जो है यूनिट काम कर रहा है। और इसका जो आउटडोर यूनिट है वो भी स्विचिंग कर चुका है। लेकिन अब मैं आपको समझाता हूँ कि जब ऐसी सिचुएशन होगी तो फिर क्या होगा और इसके अलावा क्या हो सकता है, क्योंकि मेरे पास जो इस वक्त सिचुएशन आ रही है थोड़ी सी डिफरेंट है, तो ये मैं आपको समझा देता हूँ। तो चलें वेट करते हैं P4 का, फिर आपके साथ ये सारी बात करते हैं जी। और ये देखें जी, ये यूनिट का आउटडोर फैन मोटर जो है वो स्टार्ट हुई और स्टार्ट होने से पहले या उससे के साथ ही देखें यूनिट पे P4 जो है वो आ गया है। तो अब ये क्या सिचुएशन है, क्योंकि इस तरह की सिचुएशन होगी तो फिर क्या इसका मतलब है और इसके अलावा क्या हो सकता है, तो वो आज सारी बातें आपके साथ करेंगे जी। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यूनिट दोबारा से रीसेट हो गया है और इस पर 17 आ गया और P4 जो है वो एरर ख़त्म हो चुका है, लेकिन इसका कंप्रेसर ड्राइव जो है वो काम नहीं कर रहा है। तो ऐसी सूरत में अब क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं। तो सबसे पहले अगर आपने नई इंस्टॉलेशन करवाई है तो फिर, और अगर पुरानी इंस्टॉलेशन है और उस पर P4 आ रहा है, तो फिर सबसे पहले जो आपने चीज़ चेक करनी है वो अपने जो वोल्टेजेस हैं वो चेक करने हैं कि आपके जो घर में जो सप्लाई आ रही है तो वो प्रॉपर है कि नहीं, वो 230-40 वोल्ट है कि नहीं। अगर वो कम होगी 180 तक चली जाएगी और जो है वो यूनिट जो है वो स्टार्ट देने की कोशिश करेगा तो उसका कंप्रेसर जब है वो स्टार्ट नहीं देगा। बाकी का यूनिट तो काम कर रहा होगा लेकिन कंप्रेसर स्टार्ट के टाइम ये P4 का एरर दे सकता है। तो सबसे पहले तो यूनिट के जो इलेक्ट्रिक है आपने प्रॉपर्ली चेक करनी है कि इसकी वायर सही है, पतली वायर तो नहीं लगी हुई, इसके लिए मोटी वायर का इस्तेमाल करें। अगर थिन वायर है तो फिर भी टाइम के साथ वो वायर ख़त्म हो सकती है, ख़राब हो सकती है। अगर वो कमज़ोर होगी तो फिर भी P4 जो है वो आ सकता है। तो वायर को जो है वो आप चेंज कर लें तो पॉसिबल है कि आपका यूनिट जो है वो ठीक हो जाए। अब यहाँ पे P4 एरर आने की एक बड़ी वजह हो सकती है जी इसका ये फ़ैन मोटर। आउटडोर फैन मोटर अगर प्रॉपरली काम नहीं कर रहा है, जाम है, किसी वजह से रुक गया हुआ है, कोई चीज़ इसके अंदर आके फंस गई है और ये चल नहीं रहा है, तो ये P4 जो एरर कोड है वो आने की वजह बन सकता है। इसलिए कि इसका जब कंडेंसर ही ठंडा नहीं होगा तो सारा लोड जो है वो इसके ड्राइव पे चला जाएगा, यानी कि PCB पे, और इसके कंप्रेसर पे चला जाएगा। उससे ये सेंस करेगा कि जो है वो ड्राइव अच्छे से काम नहीं कर रही है, इस वजह से उसको P4 एरर में कन्वर्ट कर देगा। तो इसलिए इसका फ़ैन जो है वो बिल्कुल ठीक होना चाहिए। इसके अलावा अगर बहुत ज़्यादा अरसा हो गया है यूज़ करते हुए यूनिट को और इसकी प्रॉपरली सर्विस नहीं की गई है, मिसाल के तौर पे मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसके बैक साइड पे हम चले जाते हैं यूनिट के, तो देखते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखें यहाँ पे ये यूनिट इस वक्त बिल्कुल साफ़ है। तो ये कंडेंसर इसका अगर बहुत ज़्यादा गंदा हो जाए, क्योंकि क्या होता है कि ये जो फ़ैन जब ये चल रहा होता है तो ये एयर सक करता है जी, इस तरफ से अंदर की तरफ जाती है और यहाँ से फिर ये आउट कर देता है। तो अगर ये बहुत ज़्यादा गंदा हो जाएगा और इस पर मिट्टी, धूल और गर्द व गुबार वगैरह इस पर जमा हो जाएगा तो ये फिर आपको क्या कहते हैं P4 ही एरर देगा, क्योंकि फिर से जो है वो ड्राइव, जो इसकी कंप्रेसर ड्राइव है और इसका जो PCB है और कंप्रेसर है वो हीटअप होने शुरू हो जाएगा और इस तरह से वो प्रॉब्लम आपको P4 की शक्ल में दे देगा। अब यहाँ पे ये तो होगी जी नॉर्मल जो फॉल्ट। इसके अलावा इसके फॉल्ट हो सकते हैं जी इसके यूनिट के, इनके PCB के। तो इस वक्त जो इस यूनिट में फॉल्ट आ रहा है तो वो है जी इसका PCB का ही फॉल्ट है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे फ़ैन भी बिल्कुल ठीक है, इसका जो देखें कंडेंसर मैंने आपको बैक साइड से दिखाया है बिल्कुल साफ़ सुथरा है, इसमें ऐसा कोई इशू नहीं है। तो अब यहाँ पे चूँकि ये PCB ख़राब है तो इस वजह से ये एरर दे रहा है और इसमें भी मैं आगे चल के आपको दिखाता हूँ और सिखाता हूँ कि इसमें आपने क्या क्या चीज़ें चेक करनी है कि P4 एरर जो है वो ठीक हो जाए।
अब यहाँ पे एक और चीज़ भी हो सकती है पॉसिबली, वो है जी कंप्रेसर का ख़ुद ख़राब हो जाना। अगर कंप्रेसर ख़ुद ख़राब हो जाएगा तो फिर भी ये P4 का एरर ही देगा, क्योंकि कंप्रेसर स्टार्ट ही नहीं लेगा। तो जब स्टार्ट नहीं लेगा तो फिर ये P4 का एरर देगा। अब यहाँ पे क्या हो सकता है, या तो फिर ये इसकी जो वाइंडिंग है वो ख़राब हो जाए तो वो फिर भी P4 एरर देगा। और इस वाइंडिंग को कैसे चेक किया जाता है, इसके लिए हमने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, अगर आपने नहीं देखी तो वो ज़रूर देख लें, तो आपको इसकी वाइंडिंग चेक करनी आ जाएगी। इसके अलावा अगर इसकी वाइंडिंग बिल्कुल ठीक है और मैकेनिकली ये जाम हो जाए तो फिर भी ये P4 का एरर ही देगा, क्योंकि फिर भी वाइंडिंग जो है वो उसको स्टार्ट करने की कोशिश करेगी, लेकिन अंदर से इसका पंप जो है वो जाम होगा, तो फिर ये जो है वो स्टार्ट ही नहीं होगा, तो फिर से वही प्रॉब्लम आएगी कि ये P4 का एरर देगा। इसके अलावा अब यहाँ पे देखें, ये इसके कनेक्टर्स लगे हुए हैं, तो इनमें से अंदर कोई कनेक्टर डिस्कनेक्ट हो जाए तो फिर भी P4 का एरर आ सकता है। और यहाँ पे इसके देखें ये कनेक्शन जो है, ये कनेक्टर जो है वो किसी वजह से लूज़ कनेक्शन हो जाए या फिर लगे ना या उतर जाए किसी वजह से, तो फिर भी ये P4 का एरर ही देगा। या फिर कोई चूहा वगैरह कोई काट जाए, क्योंकि अक्सर आजकल तो बहुत मोटे मोटे चूहे घूमते हैं, तो इनमें से कोई एक इसमें आके गुजर जाए और काट पीट के जाए ये तारें, तो फिर भी ये P4 का एरर दे सकता है। अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि जब इसका पीसीबी ख़राब होगा तो उसमें क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं पॉसिबली। तो चलें इसको खोलते हैं और फिर आपको दिखाते हैं कि इसमें पीसीबी में क्या क्या फॉल्ट आ सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने देखें पीसीबी को जो है यूनिट से बाहर निकाला है, तो इसमें क्या क्या फॉल्ट आ सकते हैं जी। तो सबसे पहला जो फॉल्ट पॉसिबल हो सकता है वो हो सकता है जी, अगर ये कनेक्टर किसी किस्म वजह से लूज़ कनेक्शन हो जाए, देखें ये उतर जाए, और ये उतरने से क्या होगा, फिर कंप्रेसर नहीं चलेगा, ड्राइव नहीं होगा, तो फिर से वो P4 एरर ही आएगा। अब यहाँ पे ऐसा होता है कि अगर आपने सर्विस की है और इसको उतारा था और दोबारा आपने क्या किया है, देखें ये इस तरफ लगता है, आपने उल्टा कर दिया इसको, तो उल्टा भी ये लग जाता है। देखें मैं आपको लगा के दिखाता हूँ, देखें ये इंस्टॉल हो गया है। तो इसका मतलब है कि आपने जो वायर कनेक्शंस हैं UVW के सब उल्टे कर दिए हैं, तो इसके लिए फिर आपने इसको प्रॉपर्ली करना है। अगर आप प्रॉपर्ली नहीं करेंगे तो फिर मसला होगा। तो देखें यहाँ पे इसके ऊपर बोर्ड के ऊपर जो है वो UVW लिखा हुआ है, और वायर्स का नंबर भी, और इसके अलावा देखें ब्लू रेड और ब्लैक जो है वो यहाँ पे ऑलरेडी लिखा हुआ है। इसके अलावा इसके ऊपर एक और कनेक्टर लगा होता है, ये प्रॉपर्ली अगर इस पर कनेक्टर लगा हुआ है फिर तो इसकी पोजीशन उल्टी नहीं हो सकती है किसी भी सूरत में। लेकिन देखें मेरे पास इस वक्त सिचुएशन क्या है कि इसका कनेक्टर ही उतर गया हुआ है, तो कनेक्टर अगर उतर जाए तो फिर तो आप जो है उसको उल्टा लगा सकते हैं। तो इसके लिए आपको ये अंदर जो इसके नंबर लिखे हुए हैं या वायर्स लिखी हुई हैं आपने चेक कर लेनी है। इसके अलावा अगर आपने सर्विस की है और उसके बाद जो है P4 आने लग रहा है आ रहा है, और आपने अगर कंप्रेसर की वायर्स को उतारा था तो फिर UVW को चेक कर लें, अगर वो उल्टी होंगी या सही नहीं है तो फिर अभी P4 का एरर आ सकता है, तो वो फिर उस कंप्रेसर को आप देख लें। अब यहाँ पे पीसीबी की बात कर लेते हैं और कि इसमें क्या क्या फॉल्ट आ सकते हैं। तो देखें पीसीबी में जब इसका पीएफसी जब इसका ख़राब हो जाएगा, यानी कि जो इसकी पावर फैक्टर करेक्शन है वो ठीक नहीं होगी, तो ये आपको एरर दे सकता है जी P4 का। क्योंकि देखें इसका जो इंडक्टर होता है और ये देखें इसके ऊपर ये कॉइल लगी हुई है, तो ये है जी इसका रिएक्टर कह सकते हैं, इसको आप चौक भी कह सकते हैं। तो ये जो इस पर लगी हुई है, तो इसको ये ख़राब हो जाए और ये प्रॉपरली काम ना करे और करंट जो है इसमें से अच्छे से पास ना हो, तो फिर भी आपको ये P4 का एरर ही देगा। क्योंकि जो करंट है वो बहुत ज़रूरी है कंप्रेसर को ड्राइव करने के लिए, अगर करंट इसमें मौजूद नहीं होगा तो फिर भी P4 आ सकता है। कैपेसिटर वीक हो जाए, क्योंकि जब P4 का एरर आएगा तो ये जो आपका पीसीबी है वो काम कर रहा होगा, ये चल रहा होगा, लेकिन इसके बावजूद भी ये एरर देगा। तो ये वीक हो जाएं, ख़राब नहीं वीक हो जाएं, तो फिर भी ये जो है वो आपको P4 का एरर दे सकता है। तो ये सब चीज़ें PFC में आती हैं, पावर फैक्टर करेक्शन में आती हैं, तो ये जो अगर ख़राब है तो फिर भी ये मसला कर सकता है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं जी मज़ीद एरर्स की, तो यानी कि मज़ीद एरर किस वजह से आ सकता है P4। तो देखें यहाँ पे अगर इसका जो IPM जो है वो सिस्टम ख़राब हो जाए, IPM सिस्टम का मतलब मुराद ये है कि इसकी हाई साइड तो बिल्कुल ठीक हो लेकिन लो साइड पे कोई फॉल्ट आ जाए। क्योंकि अगर हाई साइड जो है फुली शॉर्ट सर्किट हो जाएगी, कोई एक IGBT जो है वो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा फुली, तो फिर ये आपको जो है वो क्या करेगा कि पीसीबी ही टोटली काम नहीं करेगा। जब पीसीबी ही टोटली काम नहीं करेगा तो ये एरर देगा जी E1 का, ना कि P4 का देगा।
या फिर ये डायोड शॉर्ट हो जाए, IGBT शॉर्ट हो जाए, तो ये फिर पूरा PCB ही काम नहीं करता है। तो इस वजह से ये फिर E1 का एरर देगा, P4 का एरर नहीं देगा। इसलिए इस बात को समझें कि देखें, इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई है, तो उसमें आपने देखा होगा कि इसका एक पॉइंट जो U वाला था वो काम सही नहीं कर रहा था। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस तरह का भी एरर आ सकता है, पॉसिबल है, लेकिन अगर मुकम्मल शॉर्ट हो जाए तो फिर नहीं आ सकता, क्योंकि फिर PCB ही काम नहीं करता है। तो चलें आगे आपको मैं बताता हूँ कि इसमें और क्या आ सकता है। तो इसका जो IPM का ड्राइव सिस्टम है वो ख़राब हो जाए, मतलब कि इसकी लो साइड पे प्रॉब्लम आ जाए, इसके 15 वोल्ट मौजूद ना हो, इसके 5 वोल्ट मौजूद ना हो, इसके यहाँ पे 15 वोल्ट हैं, इसका जो IGB ड्राइवर है वो ख़राब हो जाए, इसके अलावा जो और कोई चीज़ है, इसमें कोई डायोड, कोई रेजिस्टेंस शॉर्ट सर्किट हो जाए, तो ये P4 का एरर दे सकता है। अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि ये देखें, ये जो कैपेसिटर्स हैं 3 लगे हुए हैं, ये बाइसिंग कैपेसिटर इनको कहते हैं। बाइसिंग कैपेसिटर का मतलब ये है कि ये कंट्रोलिंग यहाँ पे वोल्टेजेस आ रहे होते हैं, और इसके अंदर जो IC लगा हुआ है उसको ये वोल्टेजेस जो हैं वो कंट्रोल कर रहे होते हैं मुख्तलिफ जगहों से। तो अगर ये वोल्टेजेस यहाँ पे नहीं होंगे तो ये IPM ही काम नहीं करेगा। हाई साइड से ये आपको बिल्कुल सही दिखाएगा, लेकिन P4 का एरर देगा। तो फिर इसकी लो साइड पे काम करने की ज़रूरत है कि लो साइड पे कोई चीज़ ख़राब तो नहीं हो गई। यहाँ पे वोल्टेजेस चेक करने हैं कि 5 वोल्ट आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, 15 वोल्ट मौजूद हैं। इसके अलावा देखें, यहाँ पे IGB ड्राइवर है, तो ये ख़राब हो जाए फिर भी ये मसला कर सकता है। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे 5 वोल्ट हैं इस कैपेसिटर पे, और इस कैपेसिटर पे 15 वोल्ट हैं, तो ये अगर मौजूद ना हो तो फिर भी यहाँ पे मसला आएगा। इसके अलावा मैं आपको ये भी बता दूँ कि अगर इसकी जो IPM है वो लो साइड से ख़राब हो जाए, क्योंकि हाई साइड से ये शॉर्ट सर्किट होने की सूरत में तो ये आपको E1 का एरर देगा, लेकिन अगर लो साइड से होता है तो P4 का देगा। तो लो साइड से ये IPM ही खुद ख़राब हो जाता है, तो फिर ये P4 का एरर दे सकता है। तो इस वजह से फिर मुकम्मल यानी कि इसके वोल्टेज वगैरह चेक कर ले, अगर वो ठीक हैं तो फिर इसका IPM ही चेंज कर दें, तो फिर भी ये जो PCB है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसके अलावा मैं आपको दिखाता हूँ कि इसकी बैक साइड से भी दिखाता हूँ, और यहाँ पर तो इस कंपनी ने यहाँ पे ये सब चीज़ें लिखी हुई हैं इस सर्किट बोर्ड पे। तो देखें, इसकी बैक साइड से मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे कितने कितने वोल्टेजेस होने चाहिए। और इसके अलावा भी मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने पूरा एक्सप्लेन किया था इस PCB को, तो वो आप अगर आपने नहीं देखी तो वो भी देख लें। तो देखें, यहाँ पे 15 वोल्ट हैं, और इसके अलावा यहाँ पे भी 15 वोल्ट मौजूद होने चाहिए। तो अगर ये 15 वोल्ट मौजूद नहीं होंगे तो ये PCB काम नहीं करेगा। तो इस तरह से ये मुख्तलिफ़ चीज़ों पे वोल्टेजेस जो हैं वो कंट्रोल कर लें और देख लें कि किस वजह से यहाँ नहीं आ रहे हैं, तो ये फिर आपका PCB ठीक हो जाएगा। लेकिन इसका जो अगर हाई साइड है वो शॉर्ट सर्किट होती है तो कभी भी P4 में एरर नहीं आएगा, बल्कि E1 का एरर आएगा, और इसके वजह से पूरा PCB जो है वो काम ही नहीं करेगा, ऑन ही नहीं होगा। तो इस वजह से वो फिर E1 का एरर देगा। अब यहाँ पे मैं इस PCB को नेक्स्ट वीडियो में रिपेयर करता हूँ, और इसका P4 एरर हम ठीक करते हैं, लेकिन कैसे वो आप नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।